আমি অন্য কাজ आवाज मारने जा रहे हैं। कहाँ चल रही है? और मारी अरे ये तो ना चुनौती क्यों सर? अनम्यूट करते हैं, आस्क हिम अलाउ वीडियो, अलाउ वीडियो, आस्क आस्क हिम अलाउ वीडियो। अजय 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 प्लीज अलाउ वीडियो। इट्स बीन डन। So, Ajay, my screen is visible. Can you just let me know? Yes, ma'am, it is visible. Thank you, Prashant ji. So, shall I start, Prashant ji? Yes, ma'am, please start. Okay. So, good evening, doctors, and a very warm welcome to all of you in the session of which is named as All You Need to Know About Fungal Infection and Its Management. So, before I hand over the session to Dr. Prashant to discuss on fungal infections and its management, before that, I would just like to give a brief introduction of Mankind Pharma. So, doctors, आप लोग already Mankind Pharma को काफी सालों से जानते हैं, और Mankind Pharma की अगर मैं बात करूँ तो Mankind Pharma was established in the year 1995. और पिछले साल हम लोगों ने इसके एस्टेब्लिशमेंट के 25 इयर्स कंप्लीट किया, एंड दिस ईयर इज द 26th ईयर ऑफ Mankind Pharma इन द इंडियन फार्मास्यूटिकल मार्केट। एंड डॉक्टर्स विद इन ऑल दीस सिंस ऑल दीस इयर्स आवर विजन हैज बीन टू बिकम द मोस्ट एडमायर्ड इंडियन फार्मा कंपनी।
सो जैसा कि मैनकाइंड का नाम ही सजेस्ट करता है दैट वी आर फॉर मैनकाइंड एंड वी वांट टू सर्व लाइफ दैट्स व्हाट आवर मोटो इज सो वी लिव अप टू आवर वैल्यूज एंड आवर नेम दैट इज मैनकाइंड एंड इन एन अटेम्प्ट टू लिव अप टू आवर वैल्यूज एंड आवर नेम इन दिस पैंडेमिक एरा वी सैल्यूट all our heroes our true heroes that is the all the healthcare workers the doctors chemists and all of them so I especially thank you doctors for serving mankind serving life throughout this year that is 2020 which was very much impacted with this pandemic COVID-19 aur is pandemic mein doctors mankind bhi as a healthcare partner mankind ne bhi kuch attempts kiye जिससे थोड़ा बहुत बेहतर हो सके सोसाइटी सो इन मैनकाइंड ऑल द एम्प्लॉइज हैव कंट्रीब्यूटेड वन डे सैलरी टू पीएम केयर्स फंड एंड वी हैव आल्सो प्रोक्योर्ड प्रोटेक्टिव गियर्स फॉर आवर फ्रंटलाइन वॉरियर्स अपार्ट फ्रॉम दैट अगर मैं मैनकाइंड की बात करूँ तो एज अ कंपनी एज अ कॉर्पोरेट मैनकाइंड इज नंबर वन ब्रांड As far as prescriptions are concerned, or value-wise, if mankind ki rank ki baat kare, to it is fourth. And in mankind, we have presence in 34 countries with more than 300 products and 13 regulatory bodies which are approved. And we also have 19 world-class US FDA and WHO GMP compliant manufacturing units. So mankind mein, we believe and we are committed to improve quality of life. और जो तीन बेसिक पिलर्स हैं जिसमें जो कि मैनकाइंड फॉलो करती है दे आर अफोर्डेबिलिटी रीच एंड क्वालिटी एंड ऑल थ्रू दीज इयर्स वी हैव वेल रिप्रेजेंटेड ऑलमोस्ट इन ऑल जनरल थेरापेटिक क्लासेस एंड वी हैव लीडरशिप इन मेनी ऑफ देम फॉर एग्जांपल एंटी डायबिटिक कार्डियोवास्कुलर एंटी इन्फेक्टिव दीज आर फ्यू ऑफ द कैटेगरीज वेयर वी हैव वेल रिप्रेजेंटेड आवरसेल्व्स एंड वी हैव लीडरशिप ऑल्सो Mankind Pharma का जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट यूनिट है दैट इज R&D यूनिट इट इज सिचुएटेड इन मानेसर गुड़गांव एंड इन दिस रिसर्च सेंटर वी हैव वेरियस कैपेबिलिटीज लाइक न्यू ड्रग डिस्कवरी एंड रिसर्च एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट फॉर्मुलेशन डेवलपमेंट और कुछ बायोसिमिलर्स पे भी वी आर वर्किंग ऑन सो डॉक्टर्स वी बिलीव इन पार्टनरशिप वी बिलीव इन पार्टनरशिप इन केयर एंड वी वॉन्ट टू पार्टनरशिप विद यू to make the society a better one free from diseases so once again we thank you all for your continuous support and encouragement that you have given us and now I would like to call upon Dr. Prashant and hand over the session to him so that he can discuss on the antifungal management Good evening, everyone. So I'm just going to start. Okay. So I'm just sharing my screen. Okay, is it visible? Yes, sir, visible. Okay, thank you, Prashant ji. So I'm just putting. Okay. Again, a very good evening to all the doctors who have joined us here in today's session of fungal infection management. So today, what we are going to learn basically different types of superficial fungal infection and main thoda sa tez bhi chalunga I will go a bit faster because I know you all are already treating fungal infections right so we will just try to understand whatever is missing in our management part so we will just try to guess that so fungus diseases can be classified into four groups as you are already aware right it can be superficial maybe mucocutaneous maybe subcutaneous and then it comes the systemic mycosis the deep mycosis now at the primary physician level hum log deep mycosis wagera ke cases bahut zyada nahi dekhte hain so and kyunki wo apne aap mein I mean it's a very big chapter so I will not take deep mycosis as of today
Today we will focus on superficial, mucocutaneous and subcutaneous fungus infections. Now, so what are the characteristics of a main fungal infection worldwide if you see? See, these are the, if you see, estimates. Superficial fungal infection causes more than, I mean, it is, if I'm not wrong, 14 crore cases per year. That is a huge number. So definitely this number is actually apne aap mein hi bahut troublesome hai, right? Then comes to cutaneous, 15 crore, mucosal, 75 lakh, 95 lakh. Then systemic infection, a bit lesser. So maximum number jo cases hote hai humare paas, wo hote hai superficial, cutaneous, ya phir mucosal infection. Who is at risk? Kis patient ko, kis ko fungus infection ho sakta hai? So anyone with a weakened immune system may be more likely to contract a fungal infection, as well as anyone who is taking antibiotics. Other than that, not just antibiotics, even patients who are on steroids and patients who are taking cancer treatment or patients who are diabetic can also have a low immunity, and that again it may lead to chances of getting fungal infection. Transmission kaise hota hai fungus infection ka? We see generally the most common transmission is skin to skin contact. So direct skin to skin contact hota hai, that is the most common form. Then it may be animals such as dogs or cats, from animals or dog cats se ho sakta hai. Then least commonly soil, direct environment se iska transmission ho sakta hai. How to diagnose? Although hum different types ke jo fungus infection hai unka particular diagnosis we will take care. Overall, अगर मैं जनरल बात करता हूँ तो यूजली इट्स अ क्लिनिकल डायग्नोसिस जिसमें स्किन लिजन है, अगर उसको देख कर वी कैन आइडेंटिफाई विच टाइप ऑफ लिजन इज इट, राइट? देन वी हैव लेबोरेटरी एग्जामिनेशन लाइक सैम्पलिंग, डायरेक्ट माइक्रोस्कोपी कर सकते हैं, वुड लैम्प एग्जामिनेशन होता है, या फिर फंगल कल्चर करवा सकते हैं टू फर्दर डिटर्मिनेशन. मैनेजमेंट पार्ट की अगर बात करते हैं तो अगेन वी हैव प्रिवेंशन, वी हैव टॉपिकल एंटी फंगल्स, एंड देन वी हैव सिस्टेमिक एंटी फंगल एजेंट्स. Prevention, why prevention? See, once you start treatment, fungus is something which comes back again and again. So repeated infection, chances of repeated infections are very high in case of fungus infection. So that is why we need prevention. So for prevention, you can prescribe powders like imidazole powder, ketoconazole powders aate hain, unko aap prescribe kar sakte hain, ya fir topical agents hain, hain? And then systemic antifungal agent, jab hamara jo disease hai, severity badhti hai, then we can have a systemic antifungal agent. Now come to superficial fungal infections of skin, which are one of the most common dermatologic conditions seen in clinical practice, right? We have now superficial infection, we can divide again, like it may have, it can involve skin, mucosal sites, right? So we can have skin rashes, we can have skin lesions, nail bed infection can have, or maybe oral thrush, mucosal sites can be involved. Skin mein, if you see epidermis, hair follicle, right? Hair follicles can be covered, nail apparatus can be involved. Then we have mucosal sites like oropharynx, anogenitalia. So these are the sites which can be involved. See, as we are know, so the skin infection, these fungal infection mainly known as dermatophytes because they involve keratinized epithelium, right? Then we have Candida albicans also, which generally known as yeast infection and more commonly is responsible for oral thrush. Then we have Malassezia species also, which require humid microenvironment and lipids for the growth. Okay. Now we move further for the dermatophytosis of epidermis. Now, as you are already aware, dermatophytosis we usually term as a tinea infections also. And depending upon the location, जहां जहां पे भी infection हो रहा है, उस location के basis पर हम उसको अलग अलग नाम देते हैं. For example, tinea pedis, pedis पैर में, corporis body में, cruris again manum, facialis incognito. So हम लोग individually इन सब के बारे में we will see. Skin के बाद जो दूसरा most common component है जो dermatophytes involve करते हैं वो है hair. So we can have tinea capitis, we can have tinea barbi, dermatophytic folliculitis or Majowski's granuloma. Ye sab hair follicle ko involve karte hain. Now come to tinea pedis, yani pairo mein hota hai, foot mein jo infection hai, fungal infection, usko usually hum tinea pedis bolte hain.
clinically, if you see, you can have erythema, you can have scaling, maceration and or bullous formation हमें मिल सकती है, right? ये जरूरी नहीं है हर केस में आपको ये सब मिले. डिफरेंट डिफरेंट केसेस में वी विल गो फर्दर. डिफरेंट डिफरेंट केसेस में डिफरेंट प्रेजेंटेशंस आपको मिल सकती हैं. यूजुअली चाइल्डहुड में या यंग एडल्ट लाइफ में मिलता है. मोस्ट कॉमन 20 टू 50 इयर्स की एज में ही है. मेल्स में ज्यादा कॉमन है. एंड प्री डिस्पोजिंग फैक्टर अगर आप देखेंगे तो हॉट ह्यूमिड वेदर, ऑक्लूसिव फुटवेयर, तो जूते का साइज एक नंबर छोटा पहन रखा है या बहुत दिनों से एक ही तरह के जूते, सॉक्स जो धुले बिना धुले हुए सॉक्स पहन रखे हैं, तो उसकी वजह से क्या होता है, मॉइस्चर अंदर ही अंदर स्टोर होता रहता है जिसकी वजह से इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं. ट्रांसमिशन यूजुअली स्किन टू स्किन ही होता है अगर इनकेस होता है, बट जनरली क्योंकि एनवायरमेंटल कंडीशंस होती हैं उसकी वजह से ये डेवलप होता है. क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन इट मे टेक टाइम, आई मीन मंथ्स एंड ईयर और इवन लाइफ टाइम भी तक भी ये चल सकता है. यूजुअली एसिम्प्टोमेटिक होता है. अगर आप देखेंगे पेशेंट आता है, पेशेंट मोस्टली आपके पास आता है कॉस्मेटिक रीजन से, या फिर कभी कभी पेशेंट में प्रोडाइटिस मिलती है या फिर पेन हो जाता है अगर इनकेस बैक्टीरियल सुपर इन्फेक्शन होता है तो. नाउ स्किन लीजन्स किस तरह के इसमें होते हैं, तो दीज आर बेसिकली फोर टाइप्स ऑफ लीजन्स आर देयर, राइट. सो फर्स्ट इज इंटर डिजिटल टाइप, जिसके दो पैटर्न हो सकते हैं. फर्स्ट इज ड्राई स्केलिंग, राइट, या फिर मैसरेटेड आपको सिचुएशन देखने को मिल सकती है, राइट. वी विल सी पिक्चर्स. सो ये है आपका इंटर डिजिटल ड्राई स्केलिंग टाइप. एज यू कैन सी इंटर डिजिटल है क्योंकि डिजिट्स के जो उंगलियां हैं पैरों की उंगलियां उसके बीच में हो रहा है, एंड ड्राई है जो स्केल होते हैं ना, व्हेन यू टच दिस स्केल दीज आर बेसिकली ड्राई स्केल्स. दिस इज मैसरेटेड, अगेन इंटर डिजिटल बट मैसरेटेड. इसमें आप देखेंगे जो स्केल्स हैं These are actually soggy scales are there, right? आप touch करेंगे, you will feel a soggy feeling. So this is macerated type of tinea pedis. Now then we have mucosal type. The second type of these lesions is mucosal type. जिसमें क्या होता है basically well demarcated erythema मिलता है और ये एक बड़े surface को cover करता है, right? You can see यहाँ पर erythematous lesions आपको मिल रहे होंगे. Even margins पर अगर आप इन lesions के margin को देखेंगे ना, इस पे आपको पेप्यूल्स भी मिलेंगे. फाइन वाइट स्केलिंग आपको मिल सकती है एंड हाइपरकेराटोसिस भी देखने को मिल सकती है, स्पेशली हील्स पे, सोल पे और लेटरल बॉर्डर ऑफ द फीट, राइट. तो दिस इज मुकेजन टाइप, यू कैन डिफरेंशिएट इजीली. देन वी कैन हैव इन्फ्लेमेटरी बुल्लस टाइप आल्सो, जिसमें क्या होता है बेसिकली वेसिकल्स और बुल्लस फॉर्मेशन होता है विद क्लियर फ्लूइड. ये आप देख रहे होंगे यहाँ पे फ्लूइड फिल्ड बुल्लस फॉर्मेशन है यहाँ पे एंड वेसिकल्स आल्सो कैन बी सीन. यूजुअली पस बनता है, क्यों बनता है, दिस इज बिकॉज ऑफ द सेकेंडरी सुपर बैक्टीरियल इन्फेक्शन, उसकी वजह से इसमें पस फॉर्मेशन होती है. फोर्थ टाइप ऑफ टीनिया पीडिस कैन बी अल्सरेटिव टाइप. तो एज यू कैन सी इन द पिक्चर क्लियर कट अल्सर्स आर फॉर्म्ड, राइट, प्लांटर फुट पे अल्सर्स बन गए हैं. तो इट इज अगेन इंटर डिजिटल है बट इंटर डिजिटल पे एक्सटेंशन हो गया उसका और अल्सर इसमें डेवलप हो जाते हैं. अब डायग्नोसिस कैसे करेंगे, इट्स वेरी इजी, जस्ट बाय लुकिंग एट द लीजन, स्किन लीजन पे देखकर ही वी कैन डायग्नोस द पेशेंट. लेबोरेटरी एग्जामिनेशन इनकेस जरूरत पड़ती है अगर हमें, देन वी मे हैव वी कैन हैव डायरेक्ट माइक्रोस्कोपी, राइट, वुड लैम्प एग्जामिनेशन कर सकते हैं या फिर अल्टीमेटली फंगस कल्चर के लिए भी हम भेज सकते हैं. मैनेजमेंट पार्ट, सो टीनिया पीडिस, आई मीन अगर हम डिस्पाइट ऑफ एनी कोई भी किस तरह का प्रेजेंटेशन है, स्टिल इट मे रिक्वायर 1 to 6 वीक ऑफ टॉपिकल एजेंट, अगर आप खाली टॉपिकल एजेंट पेशेंट को दे रहे हैं तो. यूजली अगर हम देखते हैं अगर बहुत माइल्ड सा इन्फेक्शन है तब तो टॉपिकल एजेंट ठीक है, बट अदरवाइज यूजली हमको सिस्टमिक इन्फेक्शन भी प्रिस्क्राइब करने पड़ सकते हैं, राइट. टॉपिकल एजेंट्स में यू हैव मेकोनाजोल, कीटोकोनाजोल, इकोनाजोल, ऑक्सीकोनाजोल, सब ट्यूब्स अवेलेबल हैं. एंड सिस्टमिक में यू कैन हैव एट्रा, फ्लूको और कीटोकोनाजोल अगेन इन द टैबलेट फॉर्मेशन. नाउ सेकेंडरी प्रोफाइल एक्सेस, सो वंस यू ट्रीटेड इट अगेन, बिकॉज एज आई टोल्ड अर्लियर इन फंगस देयर आर हाई चांसेस ऑफ री इन्फेक्शन, राइट. सो फॉर दैट वी नीड टू प्रिस्क्राइब समथिंग फॉर सेकेंडरी प्रोफाइल एक्सेस ऑल्सो. So for that, what you can prescribe is benzoyl peroxide bar, right? They are very effective and inexpensive. Antifungal powders you can
prescribe, or maybe alcohol gels you can prescribe to the patient. Then we have tinea cruris. So tinea cruris is usually occurs in the pubic region or groin part, or maybe it may involve thighs also. Almost always is it associated with tinea pedis. So in case patient of tinea pedis comes to you, please take history that kya groin mein kisi tarah ki koi itching ya koi lesion ya koi bhi reddishness kuch to nahi aa rahi hai groin region mein. क्योंकि यूजुअली पेशेंट जब होते हैं तो ग्रोइन रीजन में होता है, तो पेशेंट यूजुअली शाई होते हैं, वो नहीं बताते हैं. बट अगर टीनिया पीडीएस के साथ है तो आप प्लीज हिस्ट्री जरूर लीजिए. राइट, एडल्ट्स में ही होता है, मेल में ज्यादा कॉमन है. वार्म ह्यूमिड एनवायरमेंट अगेन, राइट, टाइट क्लोथिंग वॉर्न बाई मैन. सो स्पेशली अगर टाइट अंडरवियर वगैरह जो पहनते हैं, डेफिनेटली वहां पे इसके चांसेस बढ़ जाते हैं. ओबेसिटी इज वन ऑफ द फैक्टर ऑफ हैविंग दिस ग्रोइन फंगल इन्फेक्शन. देन chronic topical glucocorticoid application can also predispose these fungal infections. Clinical manifestation में अगर आप देखोगे तो जैसे मैंने बताया, again tinea pedis की history मिलती है patient में tinea pedis रहा होगा, and maybe tinea cruris की भी prior history patient में मिल सकती है. Generally symptom जैसे बताया होता नहीं है, but again होगा तो pruritus या itching patient complaint कभी कभी करता है. लार्ज स्केल, अब ये लगता कैसा है, आई मीन इफ यू एट द सी एट द क्लिनिकल फीचर वाइज, लार्ज स्केलिंग वेल डिमार्केटेड डल और रेड और ब्राउन प्लैक्स आपको देखने को मिलते हैं, एज यू कैन सी. पेप्यूल्स या पस्टूल्स भी मिल सकते हैं, स्पेशली ऑन द मार्जिन्स. अच्छा, इसमें एक और चीज है जो ध्यान देने वाली है कि ग्रोइंस एंड थाइस एंड इवन इट मे इन्वॉल्व बटक्स ऑल्सो, बट स्क्रोटम एंड पेनिस इसमें इन्वॉल्व नहीं होते हैं. मतलब बहुत रेयर ही आपको ऐसा मिलेगा कि स्क्रोटम और पेनिस इसमें इन्वॉल्व हो रहे हैं. तो दैट इज वन डिफरेंशिएटिंग फीचर आप इससे कर सकते हैं. टॉपिकल एजेंट्स, यस यू आर ऑलरेडी अवेयर, राइट, बट यूजुअली अगर रिकरेंट है तो हम टॉपिकल एजेंट से काम नहीं चलता है. यू हैव टू प्रिस्क्राइब सिस्टमिक एंटीफंगल्स ऑल्सो टू दिस पेशेंट. प्रिवेंशन के लिए अगेन यू हैव टू फर्स्ट ऑफ ऑल हाइजीन. Patient has to maintain hygiene. So I will tell again in my later slides. I will tell कि counselling कैसे करना है patient का. But otherwise, usually सबसे पहली चीज धुले हुए कपड़े पहनने हैं, right? Daily bath है, daily नहाना, proper dry करना उसे. Even अगर बहुत ज्यादा अगर problem होती है sweating वगैरह की, तो आप patient को dusting powder वगैरह भी prescribe कर सकते हैं. Now we come to tinea facialis. So tinea facialis, again as name suggested, it is a tinea of face. So this is basically dermatophytosis of facial skin. Well circumscribed is the metas patch isme dekhne ko milte hain. Aur ye usually agar aap dekhoge na, ye misdiagnose bahut hoti hai, kyunki hum isko acne wagera usse kafi confuse kar jate hain aur patient ko antibiotic dete rehte hain, but ye basically antifungal isme dena chahiye, right? चिल्ड्रन में ज्यादा कॉमन होती है ये. प्रीडिस्पोजिंग फैक्टर, अगर आप हिस्ट्री लेंगे पेशेंट में, तो पेशेंट में यूजुअली आपको ग्लूकोकॉर्टिकॉइड की ट्रीटमेंट हिस्ट्री मिलेगी, स्पेशली क्योंकि एक्ने समझकर पेशेंट इसको ट्रीटमेंट चलता है, तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड पेशेंट लगाते हैं या फिर और कोई रेटिनॉइड क्रीम वगैरह पेशेंट लगा रहा होगा, ये सब भी आपको मिल सकता है. और एनिमल एक्सपोजर की हिस्ट्री पेशेंट देता है. एसिम्प्टोमेटिक होता है, बट अगेन सेम प्रूराइटिस हो सकती है या फिर फोटो सेंसिटिविटी भी आपको देखने को मिल सकती है इसमें. वेल सर्कमस्क्राइब्ड, एज यू कैन सी क्लियर कट देयर द बॉर्डर, मैक्यूल होते हैं, तो प्लैक ऑफ वेरिएबल साइज आपको मिलेंगे, एलिवेटेड बॉर्डर्स होता है इसके साथ, एंड सेंट्रल रिग्रेशन मिलेगा. स्केलिंग बहुत कम होती है, ज्यादा स्केलिंग आपको नहीं मिलेगी इसके अंदर, पिंक टू रेड भी हो सकते हैं, और अगर ब्लैक पेशेंट है तो हाइपर पिगमेंटेशन भी इसमें देखने को मिल सकता है. नाउ वी कम टू, अच्छा, मैनेजमेंट पार्ट, अगेन इट्स द सेम, आपको टॉपिकल एंटी फंगल एजेंट देने हैं, और अगर ज्यादा होता है तो आप अगेन सिस्टमिक एंटी फंगल भी पेशेंट को प्रिस्क्राइब कर सकते हैं. नाउ वी कम टू टीनिया इनकॉग्निटो. सो दिस इज अनदर वन कंडीशन विच इज द रिजल्ट ऑफ मिसडायग्नोसिस. अगेन यूजली क्या होता है, टीनिया इनकॉग्निटो तब होता है जब लॉन्ग टर्म एक्सपोजर ऑफ कॉर्टिकोस्टेरॉइड इन द स्किन, तो स्किन में आपको तब ये मैनिफेस्ट करता है. तो इट इज बेसिकली एपिडर्मल डर्मेटोफाइटोसिस, राइट, एंड जैसा बताया टॉपिकल एप्लीकेशन जो होते हैं ग्लूकोकॉर्टिकॉइड के,
उसके बाद यूजुअली ये होता है एंड इट अकर्स व्हेन इन्फ्लेमेटरी डर्मेटोफाइटोसिस इज मिस्टेकन फॉर मे बी सोरियासिस और एनी एक्जिमेटस डर्मेटाइटिस। तो होता क्या है, नॉर्मल डर्मेटाइटिस पे हम डायग्नोस करते हैं और इसको पेशेंट को ट्रीटमेंट देते रहते हैं, स्टेरॉइड टॉपिकल स्टेरॉइड एप्लीकेशन वगैरह हम पेशेंट को करते रहते हैं। इवन हम नहीं भी करें ना, पेशेंट अपने आप से लगाना शुरू कर देते हैं। तो लॉन्ग टर्म कॉर्टिकोस्टेरॉइड एप्लीकेशन में रिजल्ट इन दिस केनिया इनकॉक्स। अगेन एसिम्प्टोमेटिक होते हैं बट कभी कभी बहुत ज्यादा प्रूराइटिक और पेनफुल भी हो सकते हैं। ये यूजुअली साइट इन्वॉल्व हैव एग्जैग्रेटेड फीचर ऑफ एपिडर्मल डर्मेटोफाइटोसिस, डीप रेड और मे बी वैलेशियस विद फॉलिकुलर पेप्यूल्स और पस्टुल के साथ ही आपको मिल सकता है। एपिडर्मल एट्रोफी हो सकती है, राइट, एंड सिस्टमिक एंटीफंगल थेरेपी इज यूजुअली इंडिकेटेड। दिस इज वन एग्जांपल ऑफ टीनिया इनकॉग्निटो। आप देख रहे हैं क्लियर कट एक बॉर्डर नॉर्मल स्किन और जो अफेक्टेड स्किन है उसमें क्लियर कट एक आपको बॉर्डर देखने को मिलती है, राइट। दिस इज सेम अगेन सेम ऑन द एल्बो, तो इट कैन बी डर्मेटाइटिस और अदर फॉर्म ऑफ टीनिया, जो अगर जैसे होता है सोरियासिस वगैरह, इससे बहुत ज्यादा कंफ्यूजन हमें होता है। अनदर एग्जाम्पल आप देख रहे हैं क्लियर कट एक बॉर्डर है, डिस्टिंग्विश बॉर्डर है और हाई बहुत ज्यादा रेडिश ये आपको कलरेशन होता है। Now we come to dermatophytosis of hair, right? In case abhi tak if there is any query, please you can ask. Okay. If not, then we move further. So we have now dermatophytosis of hair, jisme hamare paas tinea capitis, tinea barbi, folliculitis aur mycosis granuloma ye hote hain. मेजरली अगर आप डर्मेटोफाइटोसिस ऑफ हेयर देखेंगे, इसको दो पार्ट में हम डिवाइड कर सकते हैं। टू टाइप्स से इसका रिप्रेजेंटेशन होता है। एक होता है एक्टोथ्रिक्स, जहां पे जो आउटर लेयर होती है, आउटर बॉर्डर्स होते हैं हेयर के फॉलिकल के, वहां पे इसके आपको इन्फेक्शन देखने को मिलता है। देन वी कैन हैव एंडोथ्रिक्स इनसाइड द हेयर फॉलिकल आपको देखने को मिल सकता है। नाउ कम टू टीनिया कैपिटिस। आपने ये काफी देखा होगा, बच्चों में तो बहुत कॉमन है ये, रिंग वॉर्म ऑफ द स्कैल्प भी इसको बोलते हैं। It is basically dermatophytic trichomycosis of scalp. School age children में सबसे ज्यादा common होती है ये, 6 to 10 years of age group में, right? Adults में it occurs most commonly in rural setting, otherwise नहीं होती है। 90% of cases are caused by tinea tonsurans, right? And less commonly by mycophytum gypsum and tinea manta gromophytes. Transmission most commonly is person to person. School age children में होता है, एक बच्चे को हुआ, बच्चे के साथ में जो बच्चे बैठे हुए हैं, क्योंकि यूजुअली छोटे बच्चे हैं, सिर आपस में टकराते हैं, तो वो कॉन्टेक्ट होता है एंड देन उसके थ्रू इसका स्प्रेड होता है। रेयरली एनिमल टू पर्सन, और वो भी हो सकता है, राइट। एसिम्प्टोमेटिक कैरियर्स भी इसमें हो सकते हैं, तो यूजुअली आप पूछिए जरूर जब भी किसी बच्चा आपके पास आता है हिस्ट्री की, स्कूल में क्या किसी और को भी इस तरह की परेशानियां हैं या नहीं है। इवन क्लास टीचर वगैरह स्कूल को भी इन्फॉर्म करना जरूरी हो जाता है। ड्यूरेशन वीक्स टू मंथ तक ये रह सकता है। अब इसमें स्किन सिम्टम दो तरीके से ये रिप्रेजेंट करता है, इट कैन बी इन्फ्लेमेटरी ऑल्सो एंड मे बी नॉन इन्फ्लेमेटरी। अगर इन्फ्लेमेटरी है तो पेन, टेंडरनेस और एलोपेशिया हो भी सकता है, नहीं भी, बट पेन और टेंडरनेस पेशेंट कंप्लेन करता है। जब हम नॉन इन्फ्लेमेटरी इन्फेक्शन की बात करते हैं, तब वहां पे स्केलिंग ज्यादा मिलेगी, इचिंग मिलेगी, बट इन्फ्लेमेशन बहुत मिनिमम होता है और डिफ्यूज और सर्कमस्क्राइब एलोपेशिया क्लियर कट देखने को मिलता है। सो दिस इज द वन ग्रे पैच टीना कैपिटिस, राइट। दिस इज नॉन इन्फ्लेमेटरी एक्टोथ्रिक टीना कैपिटिस है ये, आप देख रहे हैं, आपको क्लियर कट एलोपेशिया देखने को मिल रहा होगा, स्केलिंग है बहुत ज्यादा एक्सटेंसिव, लेकिन इन्फ्लेमेशन नहीं है। देन वी हैव एंडोथ्रिक टीना कैपिटिस ऑल्सो। सो अगेन नॉन इन्फ्लेमेटरी में ही एक एंडोथ्रिक्स होता है जो मैं बताया था, तो जिसको हम बोलते हैं ब्लैक डॉट टीना कैपिटिस। How do you differentiate? You can see there are clear cut black dots आपको देखने को मिल रही होंगी, और आप देखेंगे यहाँ पे clear cut पूरा alopecia नहीं है। See, जो hair है, hair follicle थोड़े थोड़े से कटे हुए हैं, टूटे हुए मिल रहे हैं, right? So and black dot appearance, typical black dot appearance आपको मिलती है। Now in inflammatory जो tinea capitis होता है, उसमें हमें काफी बार एक carrion कर finding मिलती है। तो कैरियन इज बेसिकली इन्फ्लेमेटरी मास, राइट। इट इज कैरेक्टराइज्ड बाय बोगी पुरुलेंट इन्फ्लेम नोड्यूल्स एंड प्लेक्स, एंड
एक्सट्रीमली पेनफुल होता है, पस भी निकलता है क्योंकि सुपरफिशियल इन्फेक्शन हो सकते हैं. दिस इज द प्रेजेंटेशन पेशेंट में प्रेजेंट. तो एज यू कैन सी देयर इज अ बॉगी स्वेलिंग, राइट, एक्सट्रीमली पेनफुल होता है, पुरुलेंट भी हो सकता है, इन्फ्लेमेटरी नोड्यूल ये मिलता है. नाउ वी कम टू टीना कैपिटिस में एक और अगेन प्रेजेंटेशन होती है, वो होती है फेवस की. तो फेवस बेसिकली क्या है, एक्सटेंसिव हेयर लॉस मिलता है इसमें एंड आपको स्कैरिंग मिलती है और एक येलोइश क्रस्ट डिपॉजिट मिलता है, होता है जो क्लियर कट इसको डिफरेंशिएट करता है. तो टीना कैपिटिस विद फ्लेवर्स, आप देख रहे हैं यहाँ पे येलोइश क्रस्ट फॉर्मेशन हो रही है जिसको एक्चुअली पेशेंट निकाल बच्चे निकालते भी हैं क्योंकि इचिंग होती है तो दे एक्चुअली उसको हटा देते हैं. डायग्नोसिस अगेन स्किन लेजन देखकर आप डायग्नोस कर सकते हैं, डायरेक्ट माइक्रोस्कोपी कर सकते हैं या फिर फंगस कल्चर भी पॉसिबल है. मैनेजमेंट पार्ट अगेन प्रिवेंशन, प्रिवेंशन इज मोस्ट इम्पोर्टेंट. कीटोकोनाजोल या फिर सेलेनियम सल्फाइड शैम्पूज हैं जो आप यूज करिए इरेडिकेट नहीं करिए सिम्प्टोमेटिक कैरियर के लिए. टॉपिकल एंटी फंगल एजेंट्स बहुत ज्यादा हेल्पफुल नहीं होते हैं बट स्टिल टॉपिकल एंटी फंगल एजेंट्स कैन बी यूटिलाइज, और नहीं तो फिर ओरल एंटी फंगल एजेंट्स भी हमें मोस्ट ऑफ द टाइम ओरल एंटी फंगल एजेंट्स पेशेंट को प्रिस्क्राइब करने पड़ते हैं. Now, for the inflammatory condition, you may have to prescribe prednisolone or and systemic antibiotic for the infection part. और usually pus को drain करना important हो जाता है, तो carrion lesions जो होते हैं वहां से pus को भी drain करना important होता है. Now come to tinea versicolor और tiriasis versicolor. This is chronic again asymptomatic scaling होती है and it is associated with superficial overgrowth of the hyphal form of Malassezia furfur. ये जनरल बॉडी पे मिलती है. तो अभी तक हमने पैर हाथ कवर हो गए, तो रेस्ट ऑफ द जो बॉडी है उस पर अगर आप देखोगे ये हमें स्केलिंग देखने को मिलती है. इस पे हमें ये स्केलिंग देखने को मिलती है एंड इसकी वजह से अगर आप देखो ट्रंक पे फिजिकली जो इसका प्रेजेंटेशन है दैट इज ऑन द ट्रंक. वेल डिमार्केटेड स्केलिंग पैचेस, राइट, वेरिएबल पिगमेंटेशन देखने को मिलता है, हाइपो हो सकता है या हाइपर पिगमेंटेशन हो सकता है, मोस्ट कॉमनली ऑन द ट्रंक. यंग एडल्ट्स में होता है, मलेशिया फरफर है. प्री डिस्पोजिंग फैक्टर की बात करते हैं, वार्म सीजन और क्लाइमेट है, ट्रॉपिकल क्लाइमेट में ज्यादा कॉमन है, हाइपर हाइड्रोराइडोसिस है या फिर एरोबिक एक्सरसाइज बहुत ज्यादा करते हैं तब होता है, ऑयली स्किन है, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड ट्रीटमेंट या फिर इम्यूनो डिफिशियंसी है. तो ये सब हिस्ट्री लेना पेशेंट में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन मंथ्स टू ईयर लग सकते हैं. स्किन सिम्टम्स में यूजुअली नहीं होता, ओकेजनली या माइल्ड प्रोराइटिस कभी कभी हो सकता है. इंडिविजुअल विद पीवी यूजुअली प्रेजेंट बिकॉज ऑफ कॉस्मेटिक कंसर्न अबाउट द डीप इन्फेक्शन. तो एज सच पेशेंट आपके पास बस आता है कि स्किन में बस कुछ है उसे दिख रहा है तो उसके लिए पेशेंट कम्स. नाउ स्किन लेजन्स ये जिस तरह के होते हैं ये देखिए, ये टिपिकल प्रेजेंटेशन है टाइरियासिस वर्सी कलर का. लेबोरेटरी एग्जामिनेशन कॉमन है सारे फंगस इन्फेक्शन पे है. एज यू कैन सी टाइरियासिस वर्सिकुलर में बस एक क्या डिफरेंशिएटिंग फीचर है, वुडलैम्ब एग्जामिनेशन पे यू गेट ब्लू ग्रीन फ्लोरेसेंस ऑफ द स्केल्स. मैनेजमेंट अगेन सेलेनियम और कीटाकोनाजोल शैम्पूइंग, राइट, देन सिस्टमिक थेरेपी यू कैन प्रिस्क्राइब एंड सेकेंडरी प्रोफाइलेक्सिस इज इम्पोर्टेंट. देन वी कम टू टीनिया उंगम या फिर ओनाइकोमाइकोसिस, वन ऑफ द ड्रेडेड मोस्ट ड्रेडेड फंगस इन्फेक्शन, राइट. इट इज अ फंगल इन्फेक्शन ऑफ नेल, बहुत डिफिकल्ट होता है ट्रीट करना, बहुत लॉन्ग थेरेपी इसमें पेशेंट को देनी पड़ सकती है. एपिडेमियोलॉजी एंड ऑल मैं ज्यादा उसमें नहीं जा रहा डिटेल में. डिफरेंशियल डायग्नोसिस सोरियासिस या लाइकेन प्लेनस है, इसको डिफरेंशिएट करना बहुत जरूरी हो जाता है. आई डायरेक्टली गो इसका प्रेजेंटेशन बिकॉज इट कैन रिप्रेजेंट इन थ्री फॉर्म्स, राइट. एक होता है DLSO डिस्टल एंड लेटरल सबंगुअल टाइप. As you can see, distal end, जो free end होता है nail का, वो इसमें involve होता है ज़्यादा. So this is DLSO type, distal and lateral subungual type. Then we have lateral subungual, distal and lateral subungual type again. As you can see, now we have second infection, superficial white onychomyces. You can see clear cut, whitish. आपको patch दिख रहा होगा, scaling होती है, दिख रहा होगा. Then we have proximal, यानी जो अभी तक distal था. Then we have the nail bed जो होता है, nail bed is affected. What is the importance? जब आप इसको onychomycosis की diagnosis के लिए, investigation के लिए, when you send the sample,
अकॉर्डिंगली सैंपल इसमें चेंज होगा. तो जब आप DLSO टाइप में भेजेंगे तो ऑफकोर्स डिस्टल पोर्शन जो है वो जाएगा सुपरफिशियल में, आपका जो नेल सर्फेस जो इन्वॉल्व है वो सैंपल जाएगा, एंड प्रॉक्सिमल में पंच बायोप्सी आपको करनी पड़ती है क्योंकि नेल बेड इन्वॉल्व होता है. टैक माइक्रोस्कोपी, फंगस कल्चर एंड हिस्टोलॉजी ऑफ नेल क्लिपिंग, दीज आर द कॉमनली यूज्ड फॉर द डायग्नोसिस पर्पस. मैनेजमेंट के लिए डिब्रेडमेंट इस बहुत इंपॉर्टेंट है. वी यूजली फॉरगेट अबाउट दिस थिंग, और हम जनरली पेशेंट को एंटीबायोटिक मतलब एंटी फंगल दे देते हैं, टॉपिकल भी दे देते हैं, सिस्टमिक भी चला देते हैं. बट आई विल शो यू वन पिक्चर. सिर्फ डीब्रेडमेंट करने से ही देखिए, दिस इज द बिफोर पिक्चर जहाँ पेशेंट को ओनाइकोमाइकोसिस है, राइट, नेल बेड इन्वॉल्व है. आफ्टर डीब्रेडमेंट यू कैन सी लीजन क्लियर हो गया. सेम यहाँ पे सुपरफिशियल वाइट है एंड डीब्रेडमेंट के बाद इट इज हेल्दी. तो यूजली वी फॉरगेट अबाउट द थिंग दैट डीब्रेडमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट इन केस ऑफ ओनाइकोमाइकोसिस. रेस्ट आपके पास टॉपिकल एजेंट्स होते हैं और सिस्टमिक एजेंट्स हैं. आई एम नॉट गोइंग इन डिटेल. इट्राकोनाजोल इज स्टिल वन ऑफ द मोस्ट इफेक्टिव ट्रीटमेंट फॉर ओनाइकोमाइकोसिस, सो यस इट कैन बी यूज्ड. द मेन पार्ट इज जो इसका ट्रीटमेंट है वो थोड़ा लंबे समय तक 6 to 12 weeks तक एक्चुअली चलता है. इंडिकेशंस ऑफ सिस्टमिक थेरेपी, यस तभी हम देते हैं यूजली बहुत ज्यादा इन्वॉल्वमेंट है और पेशेंट ये फिंगर नेल पूरी तरह से इन्वॉल्व हो गया है, तब उस केस में सिस्टमिक थेरेपी आपको देनी पड़ती है. पेन है या फिर कोई फिजिकल डिसेबिलिटी है तो अगेन यू हैव टू प्रिस्क्राइब सिस्टमिक थेरेपी. नाउ दीज आर द टिपिकल कन्वेंशनल थेरेपीज ऑफ डर्मेटोफाइटोसिस. टर्बिनाफिन, इट्राकोनाजोल, ग्लिसोफिल्बिन यूजली आर यूज्ड. आई मीन दीज आर द वन ऑफ द कॉमनेस्ट यूज्ड थेरेपीज फॉर डर्मेटोफाइटोसिस. नाउ वन मोर फैक्टर जो हम फेस करते हैं काफी आजकल वो है फंगल रेजिस्टेंस का, फंगल ड्रग रेजिस्टेंस का. एंड सो फंगल ड्रग रेजिस्टेंस एक बहुत ब्रॉड टॉपिक है एंड इट कैन बी वेरियस फैक्टर्स. तो फंगल फैक्टर हो सकते हैं, होस्ट फैक्टर हो सकते हैं, ड्रग रिलेटेड इश्यूज हैं या फिर एनवायरमेंटल फैक्टर भी हो सकते हैं. जब मैं फंगल फैक्टर की बात करता हूँ तो फंगस अपने आप में ही चेंज हो रहा है, राइट. उसकी जो सेल वॉल है उसकी एफिनिटी कम हो गई है ड्रग के लिए, तो दीज आर द फैक्टर जिसमें बहुत ज्यादा कुछ नहीं कर पाते हैं. Then we have host factor, जो हमारा पेशेंट है उसका इम्यूनो सप्रेशन कैसा है, इम्यूनिटी इसकी अच्छी है नहीं है, इन्फेक्शन की साइट क्या है. तो जैसे अगर नेल्स में है या अगर क्रिएटिनिन बॉडी में, वहां पर चांसेस है लॉन्ग टर्म ट्रीटमेंट करना पड़ेगा. सीवियरिटी कितनी है, ऑनसेट ऑफ ट्रीटमेंट कब हमने शुरू किया, बहुत लेट शुरू किया या अर्ली शुरू किया. तो दीज आर द फैक्टर जिनसे हम वेरी कर सकते हैं. देन वी हैव ड्रग रिलेटेड, ये भी हम कंट्रोल कर सकते हैं. अब प्रॉब्लम क्या है, फंगी स्टैटिक नेचर. मोस्ट ऑफ द ड्रग्स जो हम यूज करते हैं दे आर फंगी स्टैटिक, एक्सेप्ट एम्फोटेरिसिन भी. बट एम्फोटेरिसिन भी हम नहीं यूज कर सकते, वो सिस्टमिक है और उसी में यूज होती है. तो मोस्ट ऑफ द ड्रग्स जो एजोल्स हैं जो हम यूज करते हैं दे आर फंगी स्टैटिक नेचर. डोजेस, प्रॉपर डोजेस यूजली हम तो पेशेंट को प्रिस्क्राइब करते हैं, बट क्या पेशेंट प्रॉपर डोज ले रहा है, वी डोंट नो. देन फार्माकोकाइनेटिक, देन ड्रग टू ड्रग इंटरेक्शन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाते हैं. सो रेजिस्टेंस पे वी मूव फर्दर. नाउ द सेंसिटिविटी, अब दिस इज द रिपोर्ट ऑफ 2020 इंडियन जर्नल ऑफ डर्मेटोलॉजी में पब्लिश हुआ था. एंड व्हाट दे चेक्ड इज हाउ वेरियस एजोल्स और वेरियस अदर ड्रग्स टर्बिनाफिन और ग्लिसोफिल्बिन दे रेट अगेंस्ट दीज डर्मेटोफाइट इन्फेक्शंस. इट्राकोनाजोल इज स्टिल द वन ऑफ द मोस्ट इफेक्टिव ट्रीटमेंट फॉर डर्मेटोफाइट्स. ऑल्दो हम बात करते हैं आजकल की हाँ शायद इसके रेजिस्टेंस के केसेस बढ़ रहे हैं या कुछ भी हो रहा है, बट स्टिल इट्राकोनाजोल इस आर्टिकल के अकॉर्डिंग इट्राकोनाजोल इज स्टिल इफेक्टिव इन ट्रीटिंग टीनिया इन्फेक्शंस. नाउ द वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, अब जैसे जब हम डायबिटीज की बात करते हैं या और किसकी बात करते हैं तब हम काउंसलिंग करते हैं पेशेंट की डायबिटीज में, हाइपरटेंशन में, बट यूजली हम फंगस इन्फेक्शन के लिए हम भूल जाते हैं, राइट. हम वहां पे हमें लगता नहीं है कि काउंसलिंग इतनी इंपॉर्टेंट है, बट यस इन फंगल इन्फेक्शन ऑल्सो काउंसलिंग इज इम्पॉर्टेंट. एस यू कैन सी वॉट इज इन काउंसलिंग, सो यू कैन गिव आस्क द पेशेंट फॉर द रेगुलर बाथ, राइट, एटलीस्ट वंस ए डे, वाइपिंग द बॉडी ड्राई, रेगुलर लॉन्ड्रिंग ऑफ क्लोथ. तो क्लोथ लॉन्ड्रिंग वो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है. वॉशिंग एंड स्टोनिंग, स्टोरिंग द क्लोथ वो जरूरी है. बेड लिनन जो होते हैं उनसे सेपरेट रखा जाए.
क्लोथ की शेयरिंग या टॉवल्स और सोप की जो शेयरिंग है वो नहीं होनी चाहिए. अवॉइडेंस ऑफ वियरिंग बैंड्स, थ्रेड्स, ड्रॉस्ट्रिंग एंड रिंग्स, राइट. लूजिंग वेट इज वन ऑफ अगेन वन फैक्टर व्हिच वी शुड टेक केयर. वी शुड कंसल्ट द पेशेंट. अवॉइड कॉन्टेक्ट विद पेट्स. अवॉइड अप्लाइंग टॉपिकल कॉर्टिकोस्टेरॉइड कंटेनिंग क्रीम. एटलीस्ट ओटीसी जो क्रीम होते हैं वो पेशेंट अपने आप से ना करें. कंप्लीट द कोर्स ऑफ द ट्रीटमेंट कोर्स कंप्लीट करें. एंड ट्रीटमेंट ऑफ अदर इन्फेक्टेड हाउस मेंबर्स एंड क्लोज कॉन्टेक्ट भी बहुत जरूरी हो जाता है. तो फंगस इन्फेक्शन में नॉट जस्ट पेशेंट, उसकी जो फैमिली है उसको भी ट्रीट करना बहुत इंपॉर्टेंट है. सो दैट्स ऑल फ्रॉम माई साइड. नाउ इफ यू हैव एनी क्वेरीज और एनीथिंग यू वॉन्ट टू आस्क, प्लीज यू कैन अनम्यूट योर सेल्फ एंड देन यू कैन आस्क. Dr. Prashant. Yes. There are two questions on YouTube. One okay. is by Dr. Naresh Mahajan. Mm-hmm. Yeah. He asks. Dr. Can you just share in the chat box? Or please tell me. He asks that is ketoconazole recommended for cradle cap in infancy? Yes. Ketoconazole as a topical agent, yes, it can be used. The second question is by again by Dr. Naresh Mahajan, is that what is the role of desonide in tinea capitis? Desonide nahi, mujhe iska bahut zyada idea nahi hai, na hi zyada experience hai iska, but yes, main thoda, maybe later on I can come back to this question, but iska mujhe bhi bahut zyada idea nahi hai. Now, there is one more question in the chat box. Sir, for incognito or recalcitrant cases, do you use two antifungals at a time like itraconazole and terbinafine? Yes, can be used. Yes, because recalcitrant cases ya jo difficult to treat cases hain, many times we may have to utilize two antifungals at the same time. Generally, one in the form of topical and one in the form of systemic. Usually, that is the course. Okay, how can we clinically differentiate eczema and psoriasis? See, clinically, yes, karna thoda difficult hai usko. Usually for that, you have to go for laboratory examination, laboratory diagnosis. Hi uska ek factor reh jata hai. Otherwise, usko differentiate karna clinically bahut difficult hota hai. Because dono ka jo representation hai, usually almost same rehta hai. Okay, if there are no other questions, then we can end the session. Prashantji, you there? Yes, sir. Okay. So, Prashantji, if there are no other questions, then we can end the session. Definitely, sir. We can end. Satish ji, hain kya isme? Satish ji, shayad nahi hai, sir. Theek hai. Then over to you, Prashantji. Thank you, Dr. Prashant, for sharing wonderful and informative information regarding and treating fungal infections, whether it is epidermal, subcutaneous, cutaneous. Thank you so much. And thank you so much to all our fraternity to give their precious time for us and sharing their words also. I thanks to all and thank you so much, sir. Sir, one more question from Inder Singh. Okay. Ji. What dandruff. About dandruff? Dandruff, one of the most common. See, usually dandruff, again, the problem is scales and all. So usually selenium ya ketoconazole shampoo usually prescribed, right? Agar inflammatory condition hai, bahut jyada inflammation hai, then aap systemic antifungals bhi de sakte hain patient ko,
राइट. अदरवाइज यूजुअली प्रोफाइल एक्सेस प्रॉपर रखने से हो जाता है. वन मोर थिंग, डेंड्रफ के केस में पेशेंट का हाइजीन मेंटेन बहुत जरूरी हो जाता है, राइट. जिस टॉवल से वो अपने हेयर वॉश कर रहा है रिपीटेडली बिना धोए उसी टॉवल से बार बार, तो आप ट्रीटमेंट दे भी रहे हैं बट स्टिल वो काम नहीं करेगा. तो पेशेंट काउंसलिंग यहाँ पे बहुत ज्यादा जरूर एक इम्पोर्टेंट फैक्टर है जो प्ले करती है. बाकी जो टॉपिकल एजेंट्स है एंड या फिर सिस्टमिक एंटीफंगल अगर बहुत ज्यादा इन्फ्लेमेटरी पैचेस अगर बन रहे हैं उस केस में दे सकते हैं. सो थैंक यू सो मच. थैंक यू टू ऑल फ्रेटर्निटी एंड थैंक यू सो मच डॉक्टर प्रशांत सर. थैंक यू सो मच.